हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके भी व्हाट्सएप पे कोई नोटिफिकेशन है जो आ रहा है लेकिन आपको पता नहीं चल रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कीजिएगा। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। तो इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में व्हाट्सएप एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो चलिए इसे ओपन करते हैं। व्हाट्सएप के ओपन होने के बाद आपको ऊपर में 3 डॉट पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पर सेटिंग पे क्लिक कर देना है। सेटिंग के ओपन होने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है और नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और इसके बाद नोटिफिकेशन है जो ओपन हो जाएगा। तो ऊपर में 3 डॉट पे फिर से क्लिक करना है और आपको रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग है, इस पर क्लिक कर देना है। तो इसे रीसेट करने के बाद आपको इसे क्या करना है, रीसेंट से हटा देना है और आपको अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन करना होगा। फ़ोन के सेटिंग के ओपन होने के बाद आपको नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार है, इस पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर ऐप में नोटिफिकेशन मैनेजमेंट है, इस पर क्लिक कर देना है। इसके ओपन होने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है और आपको व्हाट्सएप को इसमें ओपन कर लेना होगा। तो मैं यहाँ पर व्हाट्सएप को ओपन करता हूँ। व्हाट्सएप के ओपन होने के बाद आपको चेक कर लेना है कि यहाँ पर आपका अलाउ नोटिफिकेशन है जो इनेबल है कि नहीं। अगर आपका ये बंद है तो आपको इसे इनेबल कर लेना है और आपको यहाँ पर जो भी टिक दिख रहा है आपको सबको टिक कर देना है। और उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे में ऑप्शन आ रहा होगा ग्रुप नोटिफिकेशन का, मैसेज नोटिफिकेशन का। तो आपको ग्रुप नोटिफिकेशन पर क्लिक करना है और इसके बाद अगर आपका यह अलाउ है कि नहीं आपको सारे को बारी बारी से चेक करना है। तो इसे अलाउ पे क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको वॉल्यूम पे क्लिक करना है और आपको क्या करना है, यहाँ पर देख लेना है कि ये म्यूट तो नहीं है। तो आपको इसे म्यूट से हटाकर आपको क्या करना है, फॉलो सिस्टम नोटिफिकेशन साउंड है, इस पर सेलेक्ट कर देना है और यहाँ से बैक आ जाना है। तो ग्रुप नोटिफिकेशन सेटिंग करने के बाद आपको फिर से नीचे में मैसेज नोटिफिकेशन है, इस पर क्लिक करना है और आपको इसे भी चेक करना है कि ये इनेबल है कि नहीं। तो आपको क्या करना है, इसे भी इनेबल कर देना होगा और इसके बाद फिर से आपको वॉल्यूम पे क्लिक करना है और इसे भी क्या करना है, चेक करना है म्यूट तो नहीं है और इसे भी फॉलो सिस्टम नोटिफिकेशन साउंड है, इस पर सेलेक्ट कर देना होगा। तो ये सारे सेटिंग है जो आपको बारी बारी से कर लेना है और इसके बाद आपको इसे भी रिसेंट से हटा देना है। तो इसके बाद अब आपके मोबाइल में व्हाट्सएप एप्लीकेशन में कोई भी नोटिफिकेशन या मैसेज आता है तो उसका रिंगटोन है जो आपको पता चल जाएगा कि मैसेज आया है। तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से अपने व्हाट्सएप का जो नोटिफिकेशन साउंड है जो नहीं आ रहा था उसे आप ठीक कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।